ज़मज़म की तरह काम है, हिजरत का अमल है, ईमान की लज्जत का फजीलत का अमल है, अल्लाह से लेने का मग़फ़िरत का अमल है, अमल बनाने का हिदायत का अमल है। इस रास्ते में खुद को बदलने का मजा देख, अल्लाह के रास्ते में निकलने का मजा देख। चल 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 दीन की तबलीग में